तो दोस्तों ये रहा KTM RC 125 BS6 मॉडल। जैसे कि आप कह रहे थे लाने के लिए, तो मैं आपके लिए ला चुका हूँ। आप देख सकते हैं नया कलर में दिया गया है, काफ़ी अच्छी है ऑरेंज के साथ। और यहाँ पे देखिए वाइट कलर में ग्राफिक्स जो काफ़ी अच्छी लग रही है। और ये फ्रंट का लुक मैं दिखा देता हूँ अच्छे से, देखिए बहुत ही बेहतरीन लग रही है पहले से। और वाइज़र की बात करें, विंग शील्ड जो सामने में दिया है ये काफ़ी बड़ी है। विंग शील्ड आप देख सकते हैं यहाँ से लेके बहुत काफ़ी यहाँ तक देख सकते हैं, यहाँ से लेके पूरे हेडलाइट तक नीचे तक दिया गया है। काफ़ी बड़ी आपको यहाँ वाइट कलर का व्हील शील्ड मिल जाता है, ठीक है। और यहाँ पे हेडलाइट देखिए वही मिलेंगे, प्रोजेक्टर हेडलाइट आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छी लग रही है। वो भी डिज़ाइन दी इसमें LED होती तो काफ़ी बेहतर होती। और ये रहा साइड का व्यू, मैं दिखा दूँ अच्छे से। आप देख सकते हैं RC का मिल जाता है यहाँ पर, काफ़ी अच्छी ग्राफिक्स। और यहाँ देख सकते हैं, और ये स्टिकर दिया गया काफ़ी अच्छी है। और खास करके यहाँ पे मैडगार्ड में काफ़ी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है पहले से। और काफ़ी फ्लेक्सिबल आपको मैडगार्ड मिल जाता है, काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे एलॉय व्हील आपको जो ऑरेंज वही मिलेंगे जैसे था। और यहाँ पे सुपर सॉक्स मिल जाएंगे टेलीस्कोपिक, जैसा KTM में था। और इस साइड से मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे देखिए तो सिंगल चैनल ABS दिया गया यहाँ पर। और साइड में रिफ्लेक्टर काफ़ी अच्छी लग रही है। और यहाँ नीचे आप देख सकते हैं कैटालिटिक कन्वर्टर दिया गया एकदम अंदर में। टायर आपको ट्यूबलेस टायर मिलेंगे दोनों टायर। और फ्रंट के टायर की साइज बता देता हूँ, 110/70/17 का दिया गया है। और ये रहा देखिए ग्राफिक्स RCC का, जो कि ऑरेंज में। और ये जो देखिए ये जो पैनल दिया गया, डबल टाइप का पैनल दिया गया, जो काफ़ी अच्छी लग रही है। ब्लैक में दिया गया व्हाइट। और यहाँ पे देख सकते हैं रेस में लिखा हुआ है। और यहाँ पे दिखा देता हूँ हैंडल बार इसकी। और आप बीच में देख सकते हैं KTM का यहाँ पर ब्रांडिंग दिया गया है। और मैं इस साइड आपको दिखा देता हूँ, ये रहा लो बीम हाई बीम जैसी थी पहले। और क्लच काफ़ी फ्लेक्सिबल है, ठीक है। और इस साइड आपको हॉर्न मिल जाता है, इंडिकेटर्स मिल जाता है। और ये आपका जो है इंस्ट्रूमेंट कंसोल फुल्ली डिजिटल। इसमें आपको ओडोमीटर, स्पीडोमीटर, टिपमीटर, क्वाड FI का इंडिकेटर भी मिल जाता है। और टॉप स्पीड की बात करें तो 120+ ये जाएगी, क्योंकि अभी FI हो चुकी है। और आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको जो इंजन किल स्विच, और यहाँ पर सेल दिया गया है। अगर मैं इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करूँ तो खड़गपुर में इसकी ऑन रोड प्राइस लगभग 1,70,000 के करीब आपको ये ऑन रोड प्राइस गिर जाएंगी। और ये रहा टैंकी के ऊपर ऑरेंज कलर का जो है कलर दिया, काफ़ी अच्छी लग रही है। और इसकी पेट्रोल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 9.5 लीटर का पेट्रोल टैंक कैपेसिटी दिया गया है। और माइलेज की बात करें 40+ ये दे सकती है। और यहाँ पर ग्राफिक्स देख सकती हैं यहाँ पर अच्छी। और सीट हाइट दिखा देता हूँ, यहाँ पर प्लीट सीट दिया गया है और काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर सीट के इस साइड देख सकते हैं बीट टाइप का दिया गया है। और कंफर्ट भी ठीक है राइडिंग के लिए। और सीट हाइट की बात करें तो 835 mm का सीट हाइट दिया गया है। आपको मैं यहाँ दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ पर KTM लिखा हुआ है, रेडी टू रेस का बैजिंग दिया गया है। और ये रहा इसके इंजन BS6 FI। यहाँ पर देख सकते हैं आप रियर शॉक और मोनोशॉक दिया गया, सुपर शॉक्स जो KTM में यूज़ होता है। और यहाँ पर दिखाता हूँ इसकी इंजन पावर की बात करूँ तो सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक इंजन दिया गया है, लिक्विड कूल्ड है। और इसकी जो मैक्सिमम पावर की बात करें तो 14.5 PS की पावर दिया गया है 9,250 RPM पर। और इसकी जो मैक्सिमम टॉर्क है 12 Nm 8,000 RPM पर दिया गया है। और ये रहा पीछे का लुक, मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए एक सेंसर मिलता है, ठीक है। दोनों में सामने में आपको डिस्क मिलेंगी, बट ये पीछे में सेंसर दिया गया है। ये डुअल चैनल ABS नहीं है। तो ये रहा इसका पीछे का लुक, इंडिकेटर्स। और यहाँ पर देख सकते हैं टेल लाइट दिया गया है। और यहाँ पर RC 125 का ब्रांडिंग दिया गया है। और यहाँ देखिए रियर मैडगार्ड, 2 मैडगार्ड मिलते हैं, जो कि एक टायर के अंदर छोटा सा दिया गया है, देख सकते हैं सॉकर के पास। और यहाँ पर पीछे दिया गया जो KTM के ब्रांडिंग लिखा हुआ है। इसका ओवरव्यू दिखा देता हूँ, कैसा लग रहा है ज़रूर बताना। रियर टायर साइज आपको मैं बता देता हूँ, 150/60/17 का टायर दिया गया, ट्यूबलेस टायर। और इसकी मैं ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो 178 इसका ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। और इसकी ओवरऑल वेट बता देता हूँ 154 किलोग्राम का दिया गया है। तो RC 125 BS6 मॉडल ये आ चुकी है बजाज अमित मोटर्स में। तो आप नीचे दिए एड्रेस में कांटेक्ट कर सकते हो। अगर आप खड़गपुर में हो तो आप कांटेक्ट कीजिए। तो दोस्तों अगर कुछ भी डाउट रहा तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं बताने की पूरी कोशिश करूँगा। तो धीरे धीरे RC 200 और ड्यूक 200 BS6 का भी जल्दी रिव्यू आएंगी। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।